हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ एंकर आरजू और आज मैं यहाँ आई हूँ, दैट इज़ ICWC, दैट इज़ इंडियन कायरोप्रैक्टिक वेलनेस सेंटर। ये सेंटर स्पेशली स्पाइन और जॉइंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा मशहूर है और स्पेशली जिन लोगों को बहुत ही टाइम से मेडिसिन ले रहे हैं अपने पेन के लिए, अपने स्पाइन जॉइंट्स प्रॉब्लम्स के लिए, तो मैं चाहूँगी आप एक बार ये सेंटर को प्लीज़ विज़िट कीजिए, क्योंकि यहाँ से आप ड्रग फ्री हो जाएंगे, यानी मेडिसिन लेना बिल्कुल भी आपके लिए ज़रूरी नहीं होगा और आपका पेन कम्प्लीटली गायब हो जाएगा। ये मैं ऐसे ही नहीं कह रही हूँ, मैंने बिल्कुल यहाँ पे एक सर्विस ली है, एक नहीं 2 बार सर्विस ली है एंड आई एम एब्सोल्युटली हैप्पी विद ऑल द सर्विसेज। और मैं चाहूँगी आप और अपनी फैमिली एक बार बिल्कुल इस सेंटर को विजिट करें। थैंक यू एवरीवन।